तो दोस्तों, क्या आप कभी आईटेल के कीपैड मोबाइल के अंदर ऐसा प्रॉब्लम आ रही है, जिस भी ऐप्स के अंदर जा रही हो वहां पर से आपको कुछ कह रही है, तो बस उसको छोड़ के यहाँ पर से कोई भी नंबर टाइप करोगे तो वहां पर भी आपका जो है मोबाइल कह रहा है। तो ऐसे ही करके आपको भी प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको कैसे आप सही करोगे आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और मेरे वीडियो को एक प्यार सा लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको क्या करना होगा, आपको मेन्यू वाले बटन पे जाना होगा। तो आपको मेन्यू वाले बटन पे आने के बाद यहाँ पर आपको जो है क्या करना होगा, एक्स्ट्रा वाले ऑप्शन पे जाना होगा। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, ओके कर लेना होगा। तो यहाँ पर से आपको किंग वॉइस वाला ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसको क्लिक करना होगा। तो इसको आपको क्या करना होगा, फिर से क्लिक करना होगा। तो फिर से क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इसको ऑफ कर लेना होगा। तो यहाँ पर से ऑफ कर लोगे तो आपका डन वाला ऑप्शन हो जाएगा और यहाँ पर से ये साउंड गायब हो गया। तो वीडियो को थोड़ा सा भी जानकारी मिले तो वीडियो को एक बार लाइक कर देना और लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो गाइस, मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज ये वीडियो तक जय हिंद जय भारत, बाय गाइस।